الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد مومن بڑا غیرت مند ہوا کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر اپنے صحابہ سے پوچھا تم میں اگر کوئی اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کو دیکھ لے تو کیا کرے گا؟ حضرت سعد قریبی بیٹھے ہوئے کہنے لگے واللہ لأقتلنہما اللہ کی قسم میں دونوں کو کاٹ ڈالوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد کی غیرت پہ تعجب نہ کرو, انا اغیر من سعد, محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی غیرت سعد سے زیادہ ہے. واللہ اغیر منی, اور مالک عز و جل وہ سب سے زیادہ غیرت والا ہے. یہ مسلمان کی غیرت ہے, اہل ایمان کی غیرت ہے کہ اپنی عزت میں کسی کی شراکت کو برداشت نہیں کرتا. مثال کے طور پہ سمجھ لیجئے, کوئی نوجوان شادی کرنا چاہے اور جہاں اس کی دل کی تمنا ہے کہ یہاں میرا نکاح ہو جائے, وہ محترمہ نکاح سے پہلے اس کو پیغام بھیجتی ہے کہ مجھے آپ سے یہ شادی منظور ہے ایک شرط پر, اور وہ شرط یہ ہے کہ دن کے 24 گھنٹوں میں 23 گھنٹے 30 منٹ میں آپ کی زوجہ رہوں گی, آپ کی بیگم رہوں گی, اور صرف 30 منٹ کے لیے میں اپنے سابقہ منگیتر کے پاس جایا کروں گی. کیا خیال ہے, یہ آسمان سے اتری ہوئی جنت کی حور بھی ہو تو غیرت مند اسے قبول کرے گا؟ یہ حسن کی ملکہ بھی ہو تو وہ کہے گا جہاں تو نے 30 منٹ کے لیے جانا ہے وہیں مر دفع ہو, میری جان چھوڑ. کیونکہ مومن باغیرت ہوتا ہے, اور باغیرت اپنی عزت میں کسی کی شراکت کو برداشت نہیں کرتا. اللہ کے لیے اعلی مثال سمجھانے کے لیے عرض کی. جب اللہ مالک عز و جل اپنی اس مخلوق کا خالق ہے, وہ خالق اپنی عبادت کے اندر کسی اور کی شراکت کو برداشت نہیں کرتا. اس کا اعلان ہے الذین آمنوا, جو ایمان لے آئیں, لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیں, ایمان لانے کے بعد ولم يلبسوا ایمانهم بظلم, پھر اپنے ایمان کے ساتھ شرک کے ظلم کو شامل نہ کریں, اولئک لهم الامن وهم مهتدون, امن بھی ان کے لیے ہے, ہدایت بھی ان کے لیے ہے. تو یہ مالک کا فیصلہ ہے کہ اللہ عز و جل نے شرک کی بیماری کو, شرک کے گناہ کو معاف نہیں کرنا. باقی سارے گناہوں میں جو چاہے
जिसके लिए चाहे माफ कर देगा, लेकिन शिर्क को मालिक ने माफ। शिर्क की तारीफ क्या है? अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रबूबियत में, उसकी उलूहियत में किसी को उसका साथी और साजी समझना, यह शिर्क कहलाता है। और यह शिर्क कई वजूहात की बिना पर नाकाबले माफी जुर्म है। सबसे पहले कि शिर्क करने वाला जिसको अल्लाह का साथी और साजी बना रहा है, जिसको उसकी इबादत में, उलूहियत में, रबूबियत में शरीक कर रहा है, दर हकीकत वो उसको इलाही सिफात और खसाइस दे रहा है। और ये ऐसा जुर्म है कि उसने अल्लाह की मखलूक को अल्लाह के साथ तशबीह दी, अल्लाह के साथ बराबरी का मकाम दिया। जो ये जुर्म करता है, मालिक उसके इस जुर्म को कभी माफ नहीं करता। इसीलिए कुरान हकीम में मालिक का ऐलान है, इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम। शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है, जुल्म अज़ीम। किसी को अल्लाह का साथी साझी बना देना, यह तमाम जुल्मों में सबसे बड़ा जुल्म है कि अल्लाह के फकीर को, अल्लाह के बंदे को, अल्लाह के मोहताज को, अल्लाह के दर के सवाली को उठाकर आप इलाही मकाम पर बिठा दें, सिफात इलाहिया उसको अता कर दें। यह जुल्म अजीम है। जो यह जुर्म करता है, अल्लाह उसको कभी माफ नहीं करता। मालिक का ऐलान है, शिर्क करने वाला अगर तौबा किए बगैर मर जाए तो मालिक ने उसको कभी माफ नहीं करना। आइए कुरान हकीम की इस आयत पे गौर कीजिए, इन अल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह वयग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। मालिक अज़्ज़ा वजल का फैसला है, कानून इलाही है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने शिर्क के गुनाह को माफ नहीं करना। इसके अलावा जो चाहे, जिसके लिए चाहे, उसके गुनाहों को माफ कर दे। मालिक अज़्ज़ा वजल ने यह खबर भी दी कि शिर्क करने वाले पर हमेशा हमेशा के लिए जन्नत को हराम कर दिया जाता है, जिसके अकीदे में। और यही वजह है शैतान सबसे पहला वार इंसान के ऊपर शिर्क करता है कि जब मैंने इसको मुशरिक बना लिया, अब ये नमाजें पढ़े, रोजे रखे, हज करे, जकात दे, जिहाद दे, जो मर्जी कर ले, जितनी मर्जी इबादतें और मेहनतें कर ले, अगर इसके अमल और अकीदे में मैंने शिर्क को दाखिल कर दिया तो मालिक का ऐलान है, इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह, जो भी अल्लाह के साथ शिर्क करे, उसकी जात में, उसकी सिफात में, उसकी इबादत में, उसकी उलूहियत में, जो भी अल्लाह के साथ शिर्क करे, तो अल्लाह का फैसला है, फकद हर्रम अल्लाह, तो अल्लाह ने तहकीक हराम कर दिया उस पर जन्नत को। मावाहुन नार, मुशरिक का ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम है। मुशरिक कभी अल्लाह की जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। और शिर्क इंसान की जिंदगी के सबका तमाम अमाल को खत्म कर देता है, बर्बाद कर देता है, जाया कर देता है। आइए कुरान हकीम की इस आयत पे गौर करें। मालिक अज़्ज़ा वजल 18 अंबिया का तज़किरा करने के बाद फरमाता है, ज़ालिका हुदल्लाह यहदी बिही मन यशा, ये हिदायत है अल्लाह की, जिसको चाहता है इसके जरिए हिदायत देता है। सुनो, वलौ अशरकू, अगर ये 18 अंबिया, वलौ अशरकू, अगर ये भी शिर्क करते, लहबित अन्हुम मा कानू यअमलून, इस शिर्क के जुर्म की वजह से अंबिया के सारे अमाल को बर्बाद कर देता। वलकद ऊहिय इलैक व इलल लजीना मिन कब्लिक लइन अशरकत लयहबतन अमलुक। ए नबी, आप पर भी वही कर रहे हैं, आपसे पहले अंबिया पर भी वही की गई, अगर आपने भी शिर्क किया, आपके अमाल को भी बर्बाद कर देंगे। सोचिए, क्या नऊजु बिल्लाह अंबिया शिर्क करने के लिए आए? अंबिया तो शिर्क से बचाने के लिए आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं तुम्हारी पुश्तों से तुम्हें खींचता हूं, जहन्नम से निकालता हूं, जहन्नम से बचाता हूं, तुम अपने दामन को छुड़ाकर वापिस जहन्नम में गिरते हो। मेरी मिसाल तो ऐसे है जैसे आग जलाने वाले ने आग जलाई, फिर परवाने उस आग में आए और वो अपने हाथों से परवानों को रोकता है। अल्लाह के अंबिया दावते तौहीद के लिए अपने माथों को फड़वाते रहे, अपने दांतों को तुड़वाते रहे,
ओहद के मैदान में गड़े में गिरते रहे, ताइफ में लहूलुहान होते रहे, फरिश्ते आकर कहते रहे इजाजत दीजिए इस पहाड़ को उठाएं और इनके ऊपर गिराकर पीस डालें। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब में कहते रहे अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यअलमून, ऐ इन पर पहाड़ गिराने वालों मुझे उम्मीद है इनकी पुश्तों से निकलने वाले जरूर ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करेंगे। फिर मालिक क्यों कह रहा है कि अगर अंबिया ने शिर्क किया, शिर्क की मौजूदगी में नबी का अमल भी कबूल नहीं हो सकता, आम आदमी का कबूल कहां होगा? कानून की बालादस्ती के लिए, कानून की बुलंदी के लिए, निजाम समझाने के लिए कि जुर्म इतना बड़ा है, ये जुर्म इतना बड़ा है, जो भी करेगा, करने वाला कोई हो, नबी की, नबी का बेटा हो, नबी का चचा हो, कह दिया जाएगा जहां और जहन्नम में गिर रहे हैं तुम भी जहन्नम में गिरो। शिर्क तमाम आमाल को जाया करवा देता है। और शिर्क अकबर वो जुर्म है जो इंसान को मिल्लत इस्लामिया से निकालकर, मुसलमानों की मिल्लत से निकालकर हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम का मुस्तकिल ठिकाने वाला बना देता है। आइए जरा देखें तो सही वो अमाल कौन से हैं जिनको इस्लाम ने शिर्क कहा है, वो कौन कौन से काम हैं जिनका करने वाला हमेशा का मुजरिम है, हमेशा का जहन्नमी है, हमेशा की आग का मुस्तहिक है। उन अमाल के अंदर एक बहुत बड़ा अमल गैरुल्लाह को पुकारना, गैरुल्लाह के लिए आवाजें लगाना, गैरुल्लाह को पुकारना, उससे मदद मांगना, उसके लिए सोरो पुकार करना, यह पुकारना इबादत है। जो गैरुल्लाह को पुकारता है वो शिर्क अकबर कर रहा है और यह जुर्म उसको हमेशा के लिए मुसलमानों की कौम से निकालकर अहले जहन्नम में शामिल कर देता है। कुरान हकीम बयान फरमाता है वइजा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, वइजा सअलक इबादी, तौहीद को समझिए, तौहीद ये है हर गम में, हर दुख में, हर मुसीबत में, हर परेशानी में जब भी पुकारा जाए तो अर्श वाले अल्लाह को पुकारा जाए, ऐ नबी जब मेरे बंदे पूछें अन्नी अल्लाह के बारे में फइन्नी करीब, बंदे पूछें कि अल्लाह कहां है, कोठे पे चढ़ने के लिए सीढ़ी लगानी पड़ती है, थानेदार को मिलने के लिए सिपाही पकड़ना पड़ता है, बादशाह को मिलने के लिए अमीर पकड़ना पड़ता है, तो अल्लाह को मिलने के लिए क्या करना पड़ेगा? इज़ा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, ऐ नबी जब भी मेरे बंदे पूछें अल्लाह के बारे में मैं करीब हूं, उजीबु दावत दाइज़ा दान, जब भी कोई पुकारने वाला पुकारता है मैं उसकी पुकार को सुनता हूं, कबूल करता हूं। ऐ बंदो तुम्हारा काम यह है, पुकारो भी अल्लाह को, ईमान भी अल्लाह पर लाओ ताकि अल्लाह तुम्हें हिदायत अता फरमा दे। दूसरा मकाम कुरान हकीम का सुनिए, कुल इन्नमा अदउ रब्बी, ए नबी कह दो अदउ रब्बी, मुझे मुसीबत आए, तकलीफ आए, परेशानी आए, औलाद लेनी हो या रिजक लेना हो, तकलीफ हो या मुसीबत हो, गम हो या बीमारी हो, हर हाल के अंदर अदउ रब्बी, जुबान से आवाज निकलेगी या अल्लाह मदद, मैं किसी भी हाल में गैरुल्लाह को नहीं पुकारता, मेरी पुकार अल्लाह के लिए, दुआ अल्लाह के लिए, मांगता अल्लाह से हूं। कुल, ऐ नबी कह दो इन्नमा अदउ रब्बी, मैं तो सिर्फ अपने अल्लाह को पुकारता हूं, वाला उशरिकु बिही अहदा, और उसकी इबादत में किसी को शरीक नहीं करता। साबित क्या हुआ आयत से? अल्लाह को पुकारा जाए तो अल्लाह की इबादत है। या अली मदद का नारा लगाया जाए, या रसूलुल्लाह मदद का नारा लगाया जाए, या अब्दुल कादिर जेलानी मदद का नारा लगाया जाए, गैरुल्लाह को पुकारा जाए, अल्लाह को पुकारना अल्लाह की इबादत है, गैरुल्लाह को पुकारना अल्लाह की इबादत में उसको शरीक बनाना है। कुल इन्नी ला अम्लिकु लकुम ज़र्रन वला रशदा, ऐ नबी इनको बता दो मैं तुम्हारे लिए किसी नफा नुकसान का मालिक नहीं। ऐ मेरी उम्मत, क़यामत तक आने वाले कलमा गो, कलमा पढ़ने वाले मुसलमान, अपने नबी का पैगाम सुन लो। कुरान हकीम बता रहा है नबी इनको कह दो ला अम्लिकु लकुम ज़र्रन वला रशदा, मैं ना तुम्हारे नफा का मालिक हूं, ना तुम्हारे लिए फायदों का मालिक हूं, ना तुम्हारे लिए मुसीबत दूर करने का मालिक हूं, नफा नुकसान मेरे हाथ में नहीं। जब नफा नुकसान रसूलुल्लाह के हाथ में नहीं तो फिर या रसूलुल्लाह मदद का नारा नहीं लगाया जा सकता।
फिर या अली मदद की पुकार बुलंद नहीं हो सकती। किसी पीर बाबा शेख को, किसी मुर्शद और कबर वाले को, किसी मुर्दे को बगैर असबाब के किसी जिंदे को भी पुकारा। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफा नुकसान